क्या आपको पता है दोस्तों, पैसिफिक ओशन दुनिया का सबसे बड़ा और गहरा समुंदर है जो 63 मिलियन स्क्वायर माइल से ज्यादा एरिया कवर करता है। ये चार कॉन्टिनेंट्स को सराउंड करता है: एशिया, ऑस्ट्रेलिया, नॉर्थ अमेरिका और साउथ अमेरिका। पैसिफिक ओशन की डेप्थ 36,000 फीट तक है, जो मरियाना ट्रेंच में है। इस ओशन में थाउजेंड्स ऑफ आइलैंड्स भी हैं, जैसे हवाई और फिलीपींस। ये ओशन ग्लोबल वेदर पैटर्न्स को भी अफेक्ट करता है। ऐसे ही और फैक्ट्स के लिए चैनल सब्सक्राइब करें